प्रणाम मित्रों, भारतीय ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे जुकाम में छींकें आ रही हो तो करें अदिति मुद्रा। अदिति मुद्रा के लाभ। इस मुद्रा को करने से हर समय उबासी आना, ज़्यादा छींक आना जैसे रोगों को ठीक किया जा सकता है। अदिति मुद्रा को कितने समय तक करें? अदिति मुद्रा को दिन में 3-4 बार 15-15 मिनटों के लिए कर सकते हैं। भारतीय ज्ञान चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। अदिति मुद्रा के लाभ। इस मुद्रा को करने से हर समय उबासी आना, ज़्यादा छींक आना जैसे रोगों को ठीक किया जा सकता है। प्रणाम मित्रों, भारतीय ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे जुकाम में छींकें आ रही हो तो करें अदिति मुद्रा। अदिति मुद्रा के लाभ। इस मुद्रा को करने से हर समय उबासी आना, ज़्यादा छींक आना जैसे रोगों को ठीक किया जा सकता है। अदिति मुद्रा को कितने समय तक करें? अदिति मुद्रा को दिन में 3-4 बार 15-15 मिनटों के लिए कर सकते हैं। भारतीय ज्ञान चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। अदिति मुद्रा के लाभ। इस मुद्रा को करने से हर समय उबासी आना, ज़्यादा छींक आना जैसे रोगों को ठीक किया जा सकता है। अदिति मुद्रा को कितने समय तक करें? अदिति मुद्रा को दिन में 3-4 बार 15-15 मिनटों के लिए कर सकते हैं। भारतीय ज्ञान चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। अदिति मुद्रा को कितने समय तक करें? अदिति मुद्रा को दिन में 3-4 बार 15-15 मिनटों के लिए कर सकते हैं। भारतीय ज्ञान चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।